माई इलेक्ट्रिकल स्किल्स योर इलेक्ट्रिकल फ्रेंड वेलकम, आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे मिक्सर ग्राइंडर के बारे में। तो मिक्सर ग्राइंडर के बारे में जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे पास एक रिको कंपनी का मिक्सर ग्राइंडर है जो चलाने के बाद आवाज़ कर रहा है। इसमें पता नहीं कहाँ से आवाज़ आ रहा है। तो चलिए इसको एक बार ओपन करते हैं और देखते हैं कि कहाँ से आवाज़ आ रहा है और ठीक करने की कोशिश करेंगे अपने से खुद सेल्फ। ये हमारा नोब है चालू करने का, ऑफ करने का, ऑन करने का। तो इसको खींचने से ऐसे निकल जाएगा, थोड़ा मजबूती के हाथ से खींचने से निकल जाएगा इसको हम। और ये वाला भी टैप ऐसे ही निकल जाता है, ऐसे उठाने से। देखिए निकल गया। तो फ्रेंड्स, इसको शायद निकालने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए हम इसको छोड़ देते हैं। थोड़ा निकल नहीं रहा है, टाइट भी है, क्योंकि ओपन तो इसको नीचे से करना है। अभी हम इसको ओपन करने के देख लिए, इसे पीछे से करना है। आपको दिखा देते हैं। ये स्क्रूप है एक, यहाँ पे स्क्रूप है, मतलब 6 स्क्रूप टोटल लगा हुआ है। ये देखिए, ये 2002 का बना हुआ रिको कंपनी का है। 550 वाट है। आरपीएम इसका 18,000 दे रखा है। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। थोड़ा बड़ा स्क्रू ड्राइवर ले लेते हैं। आपको ऐसा औजार तो चाहिए, अगर आप काम सीखना चाहते हैं, कर रहे हैं, या स्वयं का हो खुद का, तो 2-4 औजार तो चाहिए ही आपको, जो इसको खोलने में और इसके लिए ज़रूरत हो। ये रीसेट बटन दे रखा है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स देखिए, हम 6 स्क्रू खोल लिए हैं इसका। देखिए सावधानी से, ज़रा टूट न जाए वायर कोई। देखिए इसका वायरिंग देख लीजिए। ये रीसेट में 2 लाल वायर गया है और एक लाल उसमें से गया है इंडिकेटर में। और ये हमारा स्विच है, रोटरी वाली स्विच, जो मीडियम लो हाई करने के लिए है। ये मिक्सर ग्राइंडर का मोटर है। तो एक काम करते हैं, अपन देखते हैं इसको कि कहाँ से क्या आवाज़ कर रहा है। कॉइल तो ठीक है। ये देखिए यहाँ पे काला हो रखा है। तो थोड़ा सा हम वीडियो को स्किप करेंगे और क्या कमी है उसको पकड़ के सीधे आपको हम दिखाएंगे। तो क्योंकि मेरे को दोनों हाथ से यूज करना है, तो इसका मतलब क्या कमी है उसको दिखाने के लिए मेरे दोनों हाथ यूज करना पड़ेगा। इसलिए हम वीडियो को स्किप करेंगे और क्या कमी है वो मिल जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा। आगे वीडियो के साथ बने रहिए। इस मोटर को खोलने के लिए आपको ये वाला स्क्रू को रिमूव करना होगा। ये स्क्रू बहुत हेवी टाइट है। 1 2 3 4 स्क्रू है नीचे। इस वाले स्क्रू ड्राइवर से देखते हैं, इससे खुल रहा है। इसको चारों को खोल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये चारों नट रिमूव करने के बाद ऐसे खुल गया है। ये वाला देखिए पार्ट निकल गया और हमारा ऊपर से कुछ इस तरह के पार्ट सब दिख रहे हैं। ये यहाँ पे से निकला है। ध्यान में रखना है कौन सा क्या कहाँ से निकला है। अभी हम देखते हैं कि ये कहाँ टकरा रहा है और क्यों आवाज़ कर रहा है।
इधर निकालने के लिए आपको इसका वायरिंग को छुड़ाना होगा। तो एक काम करते हैं, ये वायरिंग इसका खोल लेते हैं ऐसे। ध्यान में रखना है कि कहाँ से कौन सा निकाल रहे हैं आप। ये देखिए, ये आसानी से निकल गया। ये आसानी से निकल गया इसमें से, और ये इसमें से निकला है। ये डायरेक्ट कॉइल में से आ रहा है, यहाँ पे है। और इसको खोल लेते हैं यहाँ से, इसको निकाल के। देखिए, ये निकल गया, इसे लॉक होता है इसमें। ये अब इसको खोलना होगा हमें, तो प्लस के माध्यम से। इस प्लस के लिए जगह नहीं होगा किसी किसी मिक्सर में, तो आप नोज प्लस का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा निकल गया। तो फ्रेंड्स, इसमें ये निकला हुआ है इसका मोटर। तो हमें नहीं समझ में आ रहा है कि इसमें कहाँ आवाज़ कर रहा है, कहाँ से आवाज़ आ रहा है, कहाँ रगड़ रहा है। देखिए, घुमाने से तो कहीं दिख ही नहीं रहा है। इसको हम ऐसे ही एक बार चला के देखते हैं। आवाज़ आ रहा है इसमें, तो ऐसे एक बार सीरीज में चला के देखते हैं। कनेक्शन करेंगे कि इसमें फेस और इसमें न्यूट्रल, और ये लगा दिए हैं, ये लगा दिए ऊपर वाला इसका नोब। इसी से चलाएंगे, कम ज़्यादा करके देखेंगे कहाँ से आवाज़ आ रहा है। तो फ्रेंड्स, सीरीज लाइन दे दिए हैं, एक बल्ब लगा लिए हैं। ये हमारा सीरीज लाइन काम कर रहा है, देखिए। तो अब देखते हैं चला के सीरीज में। सीरीज में स्पीड नहीं घूम रहा है, इसको आई थिंक डायरेक्ट लाइन देना होगा। यही कैपेसिटर वाला कोई मोटर होता तो सीरीज में भी घूमता, लेकिन ये सीरीज में नहीं घूम रहा है, इसको डायरेक्ट लाइन चाहिए। तो डायरेक्ट लाइन के लिए मैं एक इधर बनाया था सीरीज बोर्ड। आपको पहले भी वीडियो में बताया हूँ सीरीज बोर्ड कैसे बनाएंगे। इसका वीडियो एक है, आप मेरे पहले का वीडियो देख सकते हैं जाके। तो डायरेक्ट लाइन हम दे दिए हैं, और अब देखते हैं डायरेक्ट लाइन देके। ऑन कर देते हैं, बटन ऑन नहीं किए थे। फ्रेंड्स, बहुत तेज़ चल रहा है मोटर। तो ये देखिए, ये बिना पकड़ के नहीं चलेगा, ये बहुत तेज़ चल रहा है, देख रहे हैं। लाइन को काटते हैं, और कहीं तो घिस नहीं रहा है शायद। तो फ्रेंड्स, एक चीज़ और सीख लेते हैं। ये देखिए, हम इस जो रोटर है ना, रोटर का ये मेन शाफ्ट होता है, शाफ्ट पार्ट होता है, ये एक पार्ट का नाम है शाफ्ट। तो ये रोटर का शाफ्ट है ना, ऊपर वाला जो निकला है, इसको पकड़ के ऊपर नीचे करके देखेंगे कि ये हमारा ये ऊपर नीचे तो नहीं जा रहा है। अगर ऊपर नीचे जाने से यहाँ किसी चीज़ में
ये वाला पत्ती या कहीं टकराने से भी आवाज़ ज़्यादा होता है। तो ये बूस का है, बैरिंग तो है नहीं हमारे पास। ये बूस लगा रहता है यहाँ पे, और एक यहाँ पे बूस, एक लास्ट में नीचे बूस लगा रहता है यहाँ। और ये हमारा मेन पार्ट होता है, इसी पे घिसता है कार्बन। तो ये हमारा नॉर्थ साउथ होकर के फिर रोटर को घुमाता है। मोटर का डेफिनेशन आप लोग पढ़ लीजिएगा, मोटर का डेफिनेशन हम बता नहीं पाएंगे इसमें। तो कहीं नहीं दिख रहा है, आवाज़ करने का कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है मेरे को। हाँ, जैसे पुराना हो जाता है तो थोड़ा आवाज़ बढ़ जाता है, यही है इसमें, और कुछ नहीं है। तो चलिए इसको जैसे था वैसे फिर से कस के और चालू करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको हम कस लेते हैं पुनः, जैसे था वैसे कस के। और फिर हमने इसमें समीक्षा किया तो देखा कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए अभी चलाएंगे, ये बढ़िया आवाज़ कर रहा है, लेकिन नया से थोड़ा ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो हम इसको चला करके मीडियम, हाई, लो करके देख लिए, हमें कोई इस ग्राइंडर के मोटर में प्रॉब्लम नहीं दिखा। तो हम इसका जार मंगाए, ये हमारे बगल का मोटर था, सॉरी ये ग्राइंडर था। तो हम इसका जार मंगाए, देखे कि इसका जार का देखिए, ये देखिए ये वाला ढक है ना, इसका बूस्ट जो है कट गया है, ब्लेड बहुत ढक हो गया है। अब इसको लगा के चला के दिखाते हैं तो इसमें से आवाज़ आपको मिलेगा। देखिए कितना अंतर है। आप देख सकते हैं। तो जार में प्रॉब्लम है और हम लोग ढूंढ रहे थे मोटर में प्रॉब्लम। तो ऐसा कभी हो सकता है आपके साथ भी। तो इस वीडियो से आपको सीख मिल ही गया होगा। आप देखिए ये मोटर कितना बढ़िया चल रहा है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। जार में देखिए ये ढक है, ये ब्लेड मतलब ये बूस्ट कट गया है। तो वो तीनों नट खोल के, यहाँ से तीनों नट खोल के बूस्ट लगा सकते हैं आप, ला के बाजार में 60-70 रुपये में मिलता है। ये खुल जाता है, पूरा ओपन हो जाता है। हम इसको भी खोल के लगा देते हैं, लेकिन हमारे पास वो बूस्ट अवेलेबल नहीं है, वो पीतल का होता है, बना होता है। और ये नट जो है ऊपर लगा है पीतल का, ये एकदम क्लॉकवाइज खुलता है। मतलब जैसे नट सारे खुलते हैं ना, उसके अपोजिट खुलता है। ये हम एक नया जार लाए हैं, हमारा वाला। तो ये देखिए एकदम बिल्कुल ये ढक नहीं है, मतलब थोड़ा सा अप डाउन नहीं है, कितना थोड़ा टाइट भी घूम रहा है, बल्ब भी लग रहा है, मतलब बूस्ट के मुताबिक घूम रहा है। अभी बिल्कुल नया है ये। ये नट खोल आप देख सकते हैं इस जार में और उस जार में कितना अंतर है। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिएगा। दोस्तों, इस वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगा है। अगर अच्छा लगा तो हमें लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।